হ্যালো সাউন্ড লাভাররা, সাথে নম্বর বামুল লাট থেকে ডিজে সুমন সিংহ মিউজিক সেন্টার ও ডিজেবিএম মিউজিক সেন্টারের পক্ষ থেকে এক অস্বস্তিকর ভাইব্রেশন বেশ শুরু করতে চলেছি। এখানে যারা হাটে রোগী আছে তারা বক্সের সামনে থেকে দূরে সরে যান, কেননা কিছু হয়ে গেলে কমিটি ও সাউন্ড সিস্টেম দায় থাকবে না। এই স্পিকার চেকটা অপারেট করছে পূজারিনী মিউজিক পেজেন 8 নম্বর মালিপাড়া সে ऑपरेटर नारू भाई। তাহলে শুরু করা যাক। जी हाँ, दमदार आवाज और मधुर झनकार के साथ पेश हैं आप सबके बीच आवाज और बेस के बादशाह। तो आइए सुनते हैं आवाज। डीजे देवाशीष म्यूजिक सेंटर। अरे ओ सामा, ये सरदार, जरा देखो तो इस सन 2023 में कौन से डीजे का जलवा चल रहा है। डीजे बीएम म्यूजिक सेंटर 7 माइल से। क्या कहा? हाँ सरदार, अरे सरदार बहुत भयानक बजाता है। उसके बेस और वाइब्रेशन से जमीन से उड़ता है गर्दा और इंसानों का फट जाता है कान का पर्दा। পূজারিনী মিউজিক পেজেন 8 নম্বর মালিপাড়া সে। आज भीमा तुम्हारे इस कुरुक्षेत्र में खड़ा होकर महाभारत का ऐलान करता है। चाहे जितने चक्रव्यूह बना लो, तुम्हारा अंत मेरे ही हाथों लिखा है। पिस्तौल चलाने का मौका मैं तुम्हें भी दूंगा ठाकुर, लेकिन आज नहीं। इंतजार करो, मैंने भी 7 साल इंतजार किया है। পূজারিনী মিউজিক পেজেন 8 নম্বর মালিপাড়া সে। DJ Suman Singh Music Center। डर गया? मुझे बड़ा मजा आता है जब कोई डरता है। पता चलता है उसे अपनी जिंदगी की परवाह है, और जिसे जिंदगी की परवाह होती है, माँ कसम मारने का मजा उसी का है। गंदे भाई, अब कहाँ हो आप? अबे चांद पे है मैं। मुंबई वापस आने में थोड़ा टाइम। आप उधर क्या कर रहे हैं भाई? इधर मामला ठंडा हो रहा है, जल्दी वापस आने का करो भाई। थोड़ा टाइम लगेगा। कितना टाइम भाव? 1 महीना। 1 महीना? चांद तो इधर सर पर ही है। अब जितना लगेगा उतना लगेगा ना लगे। अभी मैं इधर से मुतेगा तो 1 महीना लगेगा तेरे सर पे गिरने के लिए। DJ Suman Singh Music Center। बचपना गोटियों से खेलने की उम्र में गोलियों से खेलेगा। बस बहुत हो गया ना,
वरना क्या आई के पास जाके रोएगा? ठोक दूंगा। तू ठोकेगा मुझे?